नमस्कार। मैं विवेक कविश्वर लगभग 40-42 वर्षों से लिख रहा हूं। वैसे कितना गलत है ये कहना कि मैं लिखता हूं। मुझे नहीं लगता कि कोई भी लिखता है या जब वो लिखना चाहे लिख सकता है। असल में कोई चीज उसे लिखवाती है, उसकी भावनाएं, उसकी कल्पनाएं, उसकी संवेदनाएं, उसकी सोच, कोई दुख, कोई सुख, कोई सुंदरता, कोई आघात, कोई बुरी घटना, ये सब चीजें हैं जो उसे लिखने पे मजबूर करती हैं। वो तो सिर्फ अपने मन में आए हुई कल्पना को शब्दों में ढालता है और कागज पर उतारता है। आजकल तो कागज पर भी नहीं उतारते, सीधे टक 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 टक। तो बेहतर यह होगा कहना कि मैं पिछले 40-42 वर्षों से जो कुछ भी मेरे अंतस में आ रहा है उसे शब्दों में ढाल रहा हूं। और इसी लिखा लिखी के क्रम में देखते ही देखते 10 एकल पुस्तकें और लगभग उतनी ही साझा पुस्तकें प्रकाशित हो गई हैं। कविताएं हैं, गीत हैं, दोहे हैं, हाइकू, नाटक, ये सब हैं। एक उपन्यास, मेरा पहला उपन्यास लगभग पूरा होने को है। मैं नहीं जानता मैं आप लोगों से मिला हूं या नहीं, और अगर मिला भी हूं तो कैसे, फोन पर, व्हाट्सएप, मैसेंजर, फेसबुक या आमने सामने। लेकिन आज अगर मुझे आपसे जुड़ने का अवसर प्राप्त हो रहा है तो उसकी मुख्य सूत्रधार हैं सोनिया जी, सोनिया अक्स। धन्यवाद सोनिया जी, बहुत बहुत आभार आपका। वैसे ही मैं आभारी हूं गिरती हुई दीवार का हमदर्द हूं यारों पटल के सर्वे सर्वा सूबे सिंह जी का, श्री सूबे सिंह जी, जिन्होंने मुझे इस पटल से जुड़ने का अवसर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। आज आपसे जुड़ने का माध्यम है कुछ नज़में, कुछ कविताएं, दोहे। अब लेखन विधा कोई भी हो, है तो सब वो कवि या शायर की कल्पना ही। कवि और कविता कवि कविता को जन्म देता है और कविता ही किसी व्यक्ति को कवि बनाती है। अब विधा कोई भी हो, लोग जुड़ते जा रहे हैं। मैं सबके मैसेजेस देख रहा हूं, लेकिन मैं आपसे ये अनुरोध करूंगा कि मैं जवाब सबका बाद में दूंगा, क्योंकि बीच बीच में बोलने से जो लय होती है वो टूट जाती है। अरिंदम, सूबे सिंह जी, कपिल भारद्वाज जी अब तक जुड़ चुके हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं अपनी बात शुरू कर रहा हूं। मैं कह रहा था कवि ही कविता को जन्म देता है और कविता ही किसी व्यक्ति को कवि बनाती है। अब विधा कोई भी हो, रचना की सार्थकता इसी में है कि जब आप उसे सुने तो उसकी साक्षात प्रस्तुति आपकी आंखों के सामने आ जाए। अब इस विषय पर बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन वो फिर कभी। मैं एक छोटी सी बात आपको और बता दूं। मैं श्रृंगार रस का कवि हूं। वैसे तो सृजन के सभी रस अपने में अद्भुत हैं, 9 के 9 रस, और अब तो लोग 10 रस मानते हैं, लेकिन सभी रस अपने में अद्भुत हैं। सभी रस अपने में मनोहर है, मनभावन है, कठिन है, आसान है। लेकिन श्रृंगार रस में एक बहुत ही अजीब सी बात है कि जब आप श्रृंगार में लिखते हैं तो एक दुधारी तलवार पर चलते हैं। एक पांव इधर नहीं पड़ा कि आप अश्लीलता में चले गए, एक पांव इधर रह गया तो आप श्रृंगार में रह गए। इसलिए श्रृंगार कब अश्लीलता में परिवर्तित हो जाए, इसके लिए लेखक को, कवि को बहुत ध्यान रखना पड़ता है। अब श्रृंगार रस का कवि हर चीज में सुंदरता ढूंढता है, हर चीज में उसे खूबसूरती नजर आती है, चाहे वो कोई व्यक्ति हो, घटना हो, कोई याद हो, हर चीज में। देखिए, श्रृंगार की नजाकत और खूबसूरती महसूस कीजिए। एक नज्म से शुरू करता हूं।
वो चांदनी से हो गए हैं आजकल, वो चांदनी से हो गए हैं आजकल, जाने क्या क्या हो गए हैं आजकल। वो चांदनी से हो गए हैं आजकल, जाने क्या क्या हो गए हैं आजकल। गालों पर बहे है चाशनी की धार सी, गालों पर बहे है चाशनी की धार सी। अरे वो मिठाई हो गए हैं आजकल, वो चांदनी से हो गए हैं आजकल, जाने क्या क्या हो गए हैं आजकल। गालों पर बहे है चाशनी की धार सी, वो मिठाई हो गए हैं आजकल। जाने क्यों दुपट्टे से ढके रहते हैं वो, शिकायत है, जाने क्यों दुपट्टे से ढके रहते हैं वो। अरे गुंचाए गुलनार से हैं आजकल, गुंचाए गुलनार से हैं आजकल। गालों पर गड्ढे पड़ रहे हंसते हुए, बहुत खूबसूरत चीज है, गालों पर गड्ढे पड़ रहे हंसते हुए, लड़खड़ाने का सामा हुए हैं आजकल। गालों पर गड्ढे पड़ रहे हंसते हुए, गालों पर गड्ढे पड़ रहे हंसते हुए, लड़खड़ाने का सामा हुए हैं आजकल। वो चांदनी से हो गए हैं आजकल, जाने क्या क्या हो गए हैं आजकल। शीरीं लबों से टपका जाता है शहद, शीरीं लब मतलब मीठे होंठ, शीरीं लबों से टपका जाता है शहद। अरे ईमान खोने का सबब है आजकल, शीरीं लबों से टपका जाता है शहद, ईमान खोने का सबब है आजकल। अब चढ़ती हवाओं में कहां तक रुक सकें, आखिरी शेर है, चढ़ती हवाओं में कहां तक रुक सकें, चढ़ती हवाओं में कहां तक रुक सकें। पतंगों की सहेली हो गए हैं आजकल, जाने क्या क्या हो गए हैं आजकल। गालों पर बहे है चाशनी की धार सी, वो मिठाई हो गए हैं आजकल, पतंगों की सहेली हो गए हैं आजकल। एक सफर मतले से मकते का हुआ। नमस्कार सोनिया जी, सदानंद जी नमस्कार। एक सफर मतले से मकते का हुआ, एक सफर मतले से मकते का हुआ, वो गजल से हो गए हैं आजकल। खूबसूरती की इंतहा है ये। एक सफर मतले से मकते का हुआ, वो गजल से हो गए हैं आजकल, वो मिठाई हो गए हैं आजकल, लड़खड़ाने का सामा हुए हैं आजकल, पतंगों की सहेली हो गए हैं आजकल। श्रृंगार रस में प्रेमिका या महबूब खुदा की जगह ले लेता है, इसीलिए कहते हैं मोहब्बत इबादत से कम नहीं होती। एक बार एक मुसलमान कहीं नमाज पढ़ रहा था रेगिस्तान में, और उसके सामने से मजनू निकल गया, अपनी राह में लैला को ढूंढते हुए उसके सामने से निकल गया। उसे ये बात बहुत अखरी, क्योंकि इस्लाम में अगर कोई नमाज पढ़ रहा है तो उसके सामने से नहीं गुजरा जाता। उस मुसलमान ने तमक कर मजनू से कहा, ये क्या कुफ्र करता है तू, तुझे नजर नहीं आता मैं नमाज पढ़ रहा हूं और तू मेरे सामने से निकल रहा है। मजनू का जवाब देखिए, ए खुदा के बंदे, ये कैसी इबादत है तेरी, तुझे अपनी इबादत के दौरान भी ये पता लगा, इस बात का मालूम हुआ, इस बात का इल्म हुआ कि मैं तेरे सामने से गुजर रहा हूं और मैं अपनी लैला के मोहब्बत में इस कदर दीवाना हो गया हूं कि मुझे कुछ पता ही नहीं। अब बता, तेरी इबादत बड़ी है या मेरी मोहब्बत। श्रृंगार रस में प्रेमिका या महबूब खुदा की जगह ले लेता है, मोहब्बत इबादत बन जाती है। आशिक किस तरह अपने महबूब से कुछ मांगता है, नरगिस को खिला दे मुझे मायूस न कर, नरगिस को खिला दे मुझे मायूस न कर, मेरी जाने जनाना मुझे मायूस न कर। नरगिस को खिला दे मुझे मायूस न कर, मेरी जाने जनाना मुझे मायूस न कर। इन आंखों में उतर आया है घना कोहरा, कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे। इन आंखों में उतर आया है घना कोहरा,
बीनाई में ढल जा, मुझे मायूस न कर। तू मेरी नजर ही बन जा, बीनाई में ढल जा, मुझे मायूस न कर। मेरी जाने जनाना, मुझे मायूस न कर। ओ मेरे शाहे खुबा, मैं बहुत अकेला हूं। दर्द देखिए। ओ मेरे शाहे खुबा, मैं बहुत अकेला हूं। ओ मेरे शाहे खुबा, मैं बहुत अकेला हूं। जरा और साथ चल, मुझे मायूस न कर। जरा और साथ चल, मुझे मायूस न कर। मैं अकेला हूं, मेरे सीने में है कई तूफान। मैं अकेला हूं, मेरे सीने में है कई तूफान। ले नाम लबों पर, मुझे मायूस न कर। मैं अकेला हूं, मेरे सीने में है कई तूफान। ले नाम लबों से, मुझे मायूस न कर। मैं अमावस हूं, बहुत खूबसूरत बात है। अमावस हूं पर यारी है जुगनुओं से मेरी। अमावस हूं पर यारी है जुगनुओं से मेरी। शबे नूर उतर आ, मुझे मायूस न कर। जज्बा देखिए। अमावस हूं पर यारी है जुगनुओं से मेरी। शबे नूर उतर आ, मुझे मायूस न कर। बीनाई में ढल जा, मुझे मायूस न कर। मेरी जाने जनाना, मुझे मायूस न कर। अब मोहब्बत से थोड़ा सा अलग हटते हैं। खुददारी। बहुत बहुत धन्यवाद सदानंद जी, कपिल जी, सूबे सिंह जी, सोनिया जी। खुददारी एक बहुत अहम जज्बा है। खुददारी के बिना इंसान इंसान हो ही नहीं सकता। जब उसकी खुददारी पर चोट होती है तो कुछ ऐसे ही ख्याल पैदा होते हैं। जिंदा हूं अभी, जिंदगी की लाश नहीं हूं। जिंदा हूं अभी, जिंदगी की लाश नहीं हूं। मुमकिन हूं अब तक, मुमकिन हूं अब तक मैं कोई काश नहीं हूं। जिंदा हूं अभी, जिंदगी की लाश नहीं हूं। अरे मुमकिन हूं अब तक मैं कोई काश नहीं हूं। सोज बाकी है अभी आवाज में मेरी। सोज बाकी है अभी आवाज में मेरी। बेकार गले की कोई खराश नहीं हूं। सोज बाकी है अभी आवाज में मेरी। बेकार गले की कोई खराश नहीं हूं। मुमकिन हूं अब तक मैं कोई काश नहीं हूं। जहां भी खून बहाया वहीं कुछ पाया है। कहते हैं ना, जहां बाण चलाऊंगा वहीं पानी फूटेगा। जहां भी खून बहाया है वहीं कुछ पाया है। बंजर जमी की बेवजह तलाश नहीं हूं। जहां भी खून बहाया वहीं कुछ पाया है। जहां भी खून बहाया वहीं कुछ पाया है। बंजर जमी की बेवजह तलाश नहीं हूं। पत्थर तराश कर कोई खुदा बना दिया। ध्यान से सुनिएगा। पत्थर तराश कर कोई खुदा बना दिया। लोगों के कहे से ही मैं नक्काश नहीं हूं। ये मेरा हुनर है। लोग मुझे कुछ भी कहें और उनके कहने से मैं कुछ बनता भी नहीं हूं। पत्थर तराश कर कोई खुदा बना दिया। लोगों के कहे से ही मैं नक्काश नहीं हूं। हर खूबसूरती से करता हूं मोहब्बत। हर खूबसूरती से करता हूं मोहब्बत। बेशक शरीफ हूं, कोई बदमाश नहीं हूं। अक्सर किसी से प्यार करने वाले को, मोहब्बत करने वाले को लोग पहला अगर कोई उसे तोहफा देते हैं तो वो है बदमाश नाम का। प्यार किसी भी चीज से हो सकता है, खुद से भी हो सकता है, खुदा से भी हो सकता है। हर खूबसूरती से करता हूं मोहब्बत। बेशक शरीफ हूं, कोई बदमाश नहीं हूं। अपनी कमाई को मैंने किया है खर्च। अपनी कमाई को मैंने किया है खर्च। यारों का बनाया हुआ अय्याश नहीं हूं। अपनी कमाई को मैंने किया है खर्च। यारों का बनाया हुआ अय्याश नहीं हूं।
बेशक शरीफ हूं, कोई बदमाश नहीं हूं। आखिरी शेर है, रहता हूं तो गिने चुने दोस्तों के साथ, रहता हूं तो गिने चुने दोस्तों के साथ, रहता हूं तो गिने चुने दोस्तों के साथ, हर किसी के हाथ की मैं ताश नहीं हूं। रहता हूं तो गिने चुने दोस्तों के साथ, हर किसी के हाथ की मैं ताश नहीं हूं। जनक राज शर्मा जी भी जुड़ गए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। अब मोहब्बत में, श्रृंगार में, प्रणय में, प्रेम में ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि विरह नहीं है। कोई भी श्रृंगार या कोई भी इश्क जुदाई के बिना पूरा नहीं हो सकता। शायरी का और दर्द का तो एक नाता है शुरू से ही। वियोगी होगा पहला कवि, आह से निकली होगी तान। नमस्कार विद्या जी। वियोगी होगा पहला कवि, आह से निकली होगी तान। अब इस दर्द को देखा जाए, कुछ परिस्थितियां ऐसी हो गई हैं कि महबूब को जाना पड़ रहा है। वो कुछ और वक्त चाहता है। वो वक्त कैसे मांग रहा है? अपने प्रेम से, अपने इश्क से। कहता है, ये आखिरी गीत सुना लूं तो चलूं। इतनी सी मोहलत और दे। ये आखिरी गीत सुना लूं तो चलूं, फिर तुझे गले से लगा लूं तो चलूं। ये आखिरी गीत सुना लूं तो चलूं, फिर तुझे गले से लगा लूं तो चलूं। वो लड़कपन, वो कशिश, वो भोलापन, वो लड़कपन, वो कशिश, वो भोलापन, अरे उसे एक बार याद कर लूं तो चलूं। वो लड़कपन, वो कशिश, वो भोलापन, उसे एक बार याद कर लूं तो चलूं। कबूतर के घोंसले में रखे अंडे। अब वो अपनी बचपन की एक एक चीजें याद कर रहा है जो उसने अपनी महबूबा के साथ कभी की थी। जनक राज जी को पसंद आ रहा है, धन्यवाद। वाहिद नसीम जी शुक्रिया। कबूतर के घोंसले में रखे अंडे, तेरी जिद को मैं सौंप दूं तो चलूं। बचपन में कभी उसकी दोस्त ने उसे कहा था मुझे वो अंडे चाहिए कबूतर के, अब वही याद आ रहा है उसे। कबूतर के घोंसले में रखे अंडे, तेरी जिद को मैं सौंप दूं तो चलूं। वो हरी मुश्किल से गिराई कैरी, कच्चा आम। वो हरी मुश्किल से गिराई कैरी, नमक लगाकर तुझे ला दूं तो चलूं। बहुत खूबसूरत याद है अल्हड़पने की। वो हरी मुश्किल से गिराई कैरी, नमक लगाकर तुझे ला दूं तो चलूं। वो छुआरे, वो बतासे अध खाए। वो छुआरे, वो बतासे अध खाए, तेरे संग बैठ के चख लूं तो चलूं। देखिए प्यार का जज्बा, आपने आधा छुआरा खाया, आधा रख दिया प्रेमी के लिए, वो वहीं का वहीं रह गया। वो छुआरे, वो बतासे अध खाए, तेरे संग बैठ के खा लूं तो चलूं। मेरे हाथ पर एक काटने का निशान। भोलेपन में लड़ाइयां भी बहुत होती हैं, उनके कुछ निशान भी रह जाते हैं। मेरे हाथ पर वो काटने का निशान, अरे तुझे फिर एक बार दिखा दूं तो चलूं। वो हरी मुश्किल से गिराई कैरी, नमक लगाकर तुझे ला दूं तो चलूं। मेरे हाथ पर वो काटने का निशान, तुझे फिर एक बार दिखा दूं तो चलूं। दिल में चाहत रही है कब से मेरे। अब देखिए, चाहत की इंतहा देखिए। दिल में चाहत रही है कब से मेरे, गुलमोहर सा तुझे देख लूं तो चलूं। जब गुलमोहर खिलता है तो बस उसे देखते रहिए।
दिल में चाहत रही है कब से मेरे, गुलमोहर सा तुझे देख लूं तो चलूं। बीन कर फूल पारिजात के अल सुबह है। पारिजात रात भर बरसता है, उसे सुबह के टाइम ही बीना जाता है। बीन कर फूल पारिजात के अल सुबह, अरे तुझे खुशबू से नहला दूं तो चलूं। अक्सर मोहब्बत में जहां यह हो सकता है, पारिजात के फूल इकट्ठे करके प्रेमी के ऊपर बरसा दिए जाते हैं। बीन कर फूल पारिजात के अल सुबह, तुझे खुशबू से नहला दूं तो चलूं। अब आखिरी देखिए, अब उसे पता लग गया कि उसे जाना ही पड़ेगा, कोई बहाना नहीं चला। अब नहीं लौटने वाला यहां फिर से, अब नहीं लौटने वाला यहां फिर से। अरे मैं देख लूं तुझे जी भर के तो चलूं। अब नहीं लौटने वाला यहां फिर से, मैं देख लूं तुझे जी भर के तो चलूं। अब जैसा मैंने पहले कहा, विधा कोई भी हो, जो भी रचना हो, वो आपके आंखों के सामने उतर आनी चाहिए। अब थोड़ी कोशिश तो आपको भी करनी पड़ेगी। धन्यवाद सोनिया जी, सदानंद जी, सूबे सिंह जी। कुछ दोहे पढ़ रहा हूं, ये बिल्कुल अलग अंदाज के दोहे हैं। इसमें दर्शन है, फिलॉसफी है, और ये दर्शन और फिलॉसफी पर ही आधारित हैं। देखिए, इनको महसूस करने की कोशिश कीजिए। तारों की गंगा सजी हुई दूधिया रात, पूनम की रात है, पूर्णिमाशी की। तारों की गंगा सजी हुई दूधिया रात, तारों की गंगा सजी हुई दूधिया रात, शिव मंदिर में रत जगा मृत्युंजय सी बात। तारों की गंगा सजी हुई दूधिया रात, शिव मंदिर में रत जगा मृत्युंजय सी बात। सजी किसी पगडंडी पर कदम कदम की आस। भक्त आ रहा है मंदिर की तरफ, हर कदम में उसकी एक आस है। सजी किसी पगडंडी पर कदम कदम की आस, शंख ध्वनि आमंत्रण जगा रहा फिर आस। मंदिर में जो शंख बजता है वो बुला रहा है, शंख ध्वनि आमंत्रण जगा रहा फिर आस। मंजीरे थे झनक उठे पड़ी ढोल पर थाप, मंजीरे थे झनक उठे पड़ी ढोल पर थाप। पाप पुण्य में बट रहा बीता आपाधाव। मंजीरे थे झनक उठे पड़ी ढोल पर थाप, पाप पुण्य में बट रहा बीता आपाधाव। शिव मंदिर की बात हो रही है। शिव एक रहस्यमयी देवता हैं। रोली चंदन से सजी ये रहस्य की रात, रोली चंदन से सजी ये रहस्य की रात। आत्माओं ने जगा दी मंत्र जड़ी हर बात। रोली चंदन से सजी ये रहस्य की रात, आत्माओं ने जगा दी मंत्र जड़ी हर बात। अंजुलि भर भर आहुति छोड़ रहे दो हाथ, अंजुलि भर भर आहुति छोड़ रहे दो हाथ। कौन किसी को सौंपता जीवन भर का साथ। अंजुलि भर भर आहुति छोड़ रहे दो हाथ, कौन किसी को सौंपता जीवन भर का साथ। आखिरी दोहा देखिए। शिव मूर्ति से बह चली पंचामृत की धार, शिव मूर्ति से बह चली पंचामृत की धार। पी पी कर भी ना बुझे ये जीवन की प्यास। शिव मूर्ति से बह चली पंचामृत की धार, पी पी कर भी ना बुझे ये जीवन की प्यास। शिव मंदिर से बह चली। दोहों के बाद वापस आता हूं अपने श्रृंगार रस पे। लिंगराज माही जी प्रणाम। कुछ दुआएं हैं अपनी प्रेमिका के लिए
कैसी दुआएं हैं देखिए। प्रेमी कहता है, गंध मोगरे सी महको, गंध मोगरे सी महको, कली चमेली सी महको, गंध मोगरे सी महको, कली चमेली सी महको, पुरवाई छनकर आए महक केवड़े सी महको। गंध मोगरे सी महको, कली चमेली सी महको, पुरवाई छनकर आए महक केवड़े सी महको। अरे महको गीली मिट्टी सी, महको गीली मिट्टी सी। गीली मिट्टी की खुशबू बहुत ही मादक होती है। महको गीली मिट्टी सी, बौर लदी अमराई सी, महको गीली मिट्टी सी, बौर लदी अमराई सी, खस की गुच्छी सी महको, महको गीली मिट्टी सी, बौर लदी अमराई सी, खस की गुच्छी सी महको, किसी घड़े के पानी सी। कभी घड़े का पानी पी के देखिए, खासतौर से काली मिट्टी के घड़े का। खस की गुच्छी सी महको, किसी घड़े के पानी सी, महको तो बस अपनी सी। तुम्हारी अपनी गंध ही कमाल है। महको तो बस अपनी सी, गंध महकते श्वासों सी, महको तो बस अपने सी, गंध महकते श्वासों सी। अरे अभी अभी धुलकर निखरे केशों की मादकता सी, महको तो बस अपने सी, गंध महकते श्वासों सी, अभी अभी धुलकर निखरे केशों की मादकता सी। कभी महक जाओ मुझसी, कभी महक जाओ मुझसी मेरे प्यासे शब्दों सी, कभी महक जाओ मुझसी मेरे प्यासे शब्दों सी। ये अधिकार दिया तुमको, ये अधिकार दिया तुमको, महको गीतों के मुखड़ों सी। कभी महक जाओ मुझसी मेरे प्यासे शब्दों सी, ये अधिकार दिया तुझको, महको गीतों के मुखड़ों सी। अरे मैं भी तो देखूं गंध तेरी, मैं भी तो देखूं गंध तेरी, महक चंपई पौधे सी, मैं भी तो देखूं गंध तेरी, महक चंपई पौधे सी। भर लूं तुझको मैं खुद में स्वप्नों की परछाई सी। गंध मोगरे सी महको, कली चमेली सी महको, पुरवाई छनकर आए महक केवड़े सी महको। महको गीली मिट्टी सी, बौर लदी अमराई सी, खस की गुच्छी सी महको, किसी घड़े के पानी सी। महको तो बस अपने सी, गंध महकते श्वासों सी, अभी अभी धुलकर निखरे केशों की मादकता सी। कभी महक जाओ मुझसी मेरे प्यासे शब्दों सी, ये अधिकार दिया तुमको, महको गीतों के मुखड़ों सी। मैं भी देखूं गंध तेरी, महक चंपई पौधे की, भर लूं तुझको मैं खुद में स्वप्नों की परछाई सी। अब चाहे वो मोहब्बत हो, चाहे वो मोहब्बत करने वाले हों, हर चीज की उम्र बढ़ती है। वो आशिक ही क्या जिसका इश्क उम्र के साथ कमजोर पड़ जाए। इश्क तो बासमती चावल की तरह होता है या कैरी के अचार की तरह होता है, जितना पुराना उतना ही लज्जतदार। महबूबा की उम्र कुछ बढ़ गई है, उसके दिल में एक ख्याल घर करता जा रहा है कि अब उसकी खूबसूरती पहले जैसी नहीं रही। लेकिन महबूब उसे दिलासा देता है। देखिए कितनी खूबसूरत कल्पना है। महबूब उसे दिलासा दे रहा है, किसने कहा चेहरा तेरा रुए दिलकश नहीं, किसने कहा चेहरा तेरा रुए दिलकश नहीं। महबूबा कह रही है मैं पहले जैसी नहीं रही, ये मेरे हाथों पे झुर्रियां आ गई हैं, अब मेरा चेहरा भी पहले जैसा नहीं रहा। महबूब कहता है किसने कहा चेहरा तेरा रुए दिलकश नहीं। अरे देख वो लोग किस कदर दीवाने हुए जाते हैं, देख वो लोग किस कदर दीवाने हुए जाते हैं। अब उम्र लिख रही है अशार तेरे रुख पर। बहुत खूबसूरत चीज है।
झुर्रियां आ गई हैं चेहरे पर हल्की हल्की, कुछ लकीरें आ गई हैं, लेकिन महबूब को क्या लगता है, अब उम्र लिख रही है अशार तेरे रुख पर, पुरनूर गजल और हम इरशाद किए जाते हैं। अब उम्र लिख रही है कुछ अशार तेरे रुख पर, पुरनूर गजल और हम इरशाद किए जाते हैं। और लिखो, मेरा महबूब मेरा ही है, तेरे चलने में उतरी है जो लोच हल्की सी। उम्र के साथ साथ चलने पर भी फर्क पड़ता है, लेकिन महबूब को वो कमी नहीं लगती, उसे लगता है महबूबा के चलने में लोच आ गई है। तेरे चलने में उतरी है जो लोच हल्की सी, तेरे चलने में जो उतरी है लोच हल्की सी, वह में नजाकत से हम बेजार हुए जाते हैं। तेरे चलने में उतरी है जो लोच हल्की सी, वह में नजाकत से हम बेजार हुए जाते हैं। तुझे लगता होगा चलने में तुझे दिक्कत हो रही है, लेकिन मैं तो ये सोच के परेशान हूं, ये लोच जो तेरे इसमें आई है कहीं तेरी कमर ना बल खा जाए। तेरे चलने में जो उतरी है लोच हल्की सी, वह में नजाकत से हम बेजार हुए जाते हैं। अक्सर एक उम्र के बाद लोग ऐसे आंख पे हाथ रख लेते हैं जब धूप आंखों में लगती है। तेज धूप में तेरा आंखों पे हथेली रखना, तेज धूप में तेरा आंखों पे हथेली रखना, चश्मे पुरनम्स में हम तिनके से बहे जाते हैं। तेज धूप में तेरा आंखों पे हथेली रखना, चश्मे पुरनम में हम तिनके से बहे जाते हैं। ये जो तेरी आंख में धूप से पानी आ रहा है, हम मेरी औकात ही क्या, मैं तो तिनके सा बह रहा हूं उसमें। तेज धूप में तेरा आंखों पे हथेली रखना, चश्मे पुरनम में हम तिनके से बहे जाते हैं। बात बात पे ये कहना कि थक गए हैं हम, ये बहुत ही एक क्या कहना चाहिए उसे, अक्सर सुनने में आने वाला सेंटेंस है, वाक्य है कि नहीं मैं थक गई हूं। बात बात पे ये कहना कि थक गए हैं हम, बुते नाजुक तेरे अक्स में देखे जाते हैं। बात बात पे ये कहना कि थक गए हैं हम, बुते नाजुक तेरे अक्स में देखे जाते हैं। परहेज चटक रंगों से और सादगी से प्यार, उम्र के साथ साथ चटक रंग अलग हटते जाते हैं। परहेज चटक रंगों से और सादगी से प्यार, राधा के मीरा बनने में खोए जाते हैं। परहेज चटक रंगों से और सादगी से प्यार, राधा के मीरा बनने में खोए जाते हैं। नमस्कार मोहन जी। बुते नाजुक तेरे अक्स में देखे जाते हैं, वह में नजाकत से हम बेजार हुए जाते हैं। अब एक बड़ी मस्त सी गजल, में मस्ती कहूंगा क्योंकि ये बस मस्ती में बन गई। छोटे बहर की गजल है, ध्यान से सुनिएगा। पानी पे निसार मत होना, पानी पे निसार मत होना, बादल पे सवार मत होना। पानी पे निसार मत होना, बादल पे सवार मत होना, किसी और की कहानी का, किसी और की कहानी का किरदार कोई मत होना। पानी पे निसार मत होना, बादल पे सवार मत होना, किसी और की कहानी का किरदार कोई मत होना। आग जब जंगल में लगे, आग जब जंगल में लगे, पानी की फुहार मत होना। आग जब जंगल में लगे, पानी की फुहार मत होना। जिस जगह बस्ती ना हो, ध्यान से सुनिएगा, बहुत खूबसूरत शेर है। जिस जगह बस्ती ना हो, अरे जिस जगह बस्ती ना हो, वहां बीमार मत होना। जिस जगह बस्ती ना हो, वहां बीमार मत होना। आग जब जंगल में लगे, पानी की फुहार मत होना। जिस जगह बस्ती ना हो, वहां बीमार मत होना। सुनसान से बियाबा में, सुनसान से बियाबा में कोई मजार मत होना। सुनसान से बियाबा में कोई मजार मत होना, कोई नहीं आएगा वहां।
सुनसान से बियाबा में कोई मजार मत होना, भागता दौड़ता जमाना है, भागता दौड़ता जमाना है, मियादी बुखार मत होना। भागता दौड़ता जमाना है, मियादी बुखार मत होना। चलन है नकली हवाओं का, चलन है नकली हवाओं का, महकी बयार मत होना। चलन है नकली हवाओं का, महकी बयार मत होना। अरे जाहिलों की बस्ती का तुम कोई शहरयार मत होना। चलन है नकली हवाओं का, महकी बहार मत होना। जाहिलों की बस्ती का तुम शहरयार मत होना। शहरयार वो अजीम शायर। जाहिलों की बस्ती का तुम शहरयार मत होना। बिना मतला और मक्ता के, ध्यान से सुनिए, बिना मतला और मक्ता के, बिना मतला और मक्ता के फकत अशार मत होना। जिंदगी जियो तो गजल की तरह जियो। भागता दौड़ता जमाना है, मियादी बुखार मत होना। चलन है नकली हवाओं का, महकी बयार मत होना। जाहिलों की बस्ती का तुम शहरयार मत होना। बिना मतला व मक्ता के फकत अशार मत होना। मैं अक्सर अपने काव्य पाठ में कविता ऐसी पढ़ता हूं जहां मैं सिर्फ वास्तविकता में जीता हूं, लेकिन अक्सर वो मेरी अंतिम रचना होती है। मुझे लगता है आज मेरे पास कुछ वक्त और है। कुछ शायद मेरा अंदाजा गलत हो गया, कुछ जल्दी जल्दी पढ़ना हो गया। मैं उस आखिरी रचना पढ़ने से पहले एक दो नज्म और पढ़ना चाहूंगा। मुझे सिर्फ 1 मिनट दीजिएगा। ढूंढनी पड़ेंगी, याद तो रहता नहीं है। सिर्फ 1 मिनट। जी सुबह सिंह जी, धन्यवाद। धन्यवाद सोनिया जी। आज ही एक गजल लिखी थी मैंने, बिल्कुल ताजा ताजा है, शायद धुआं भी निकल रहा होगा, हल्की सी भाप भी निकल रही होगी, वही सुनाता हूं। मुझे बहुत अच्छी लगी वो गजल। जरा पूरी मस्ती में सुनिएगा। तू क्यों मुझसे लाड लगाती क्या मालूम, तू क्यों मुझसे लाड लगाती क्या मालूम, छुप छुप कर क्यों है मुस्काती क्या मालूम। तू क्यों मुझसे लाड लगाती क्या मालूम, छुप छुप कर क्यों है मुस्काती क्या मालूम। महफिल में तो और लोग भी बैठे हैं, महफिल में तो और लोग भी बैठे हैं, बार बार क्यों मुझे देखती क्या मालूम। तू क्यों मुझसे लाड लगाती क्या मालूम, छुप छुप कर क्यों है मुस्काती क्या मालूम। महफिल में तो और लोग भी बैठे हैं, बार बार क्यों मुझे देखती क्या मालूम। यूं तो तेरी आंखें सदा झुकी रहती, यूं तो तेरी आंखें सदा झुकी रहती, अरे मुझसे ही क्यों मिल जाती हैं क्या मालूम। यूं तो तेरी आंखें सदा झुकी रहती, मुझसे ही क्यों मिल जाती हैं क्या मालूम। छेड़ छेड़ में अक्सर कुछ कह जाती हो, छेड़ छेड़ में अक्सर कुछ कह जाती हो, दो मायनों की ये बातें क्या मालूम। छेड़ छेड़ में अक्सर कुछ कह जाती हो, दो मायने की ये बातें क्या मालूम। अब कल्पना देखिए,
सूर्यमुखी जो तेरे घर पर खिलते हैं, सूर्यमुखी जो तेरे घर पर खिलते हैं, सूरज छोड़ मुझी को देखें क्या मालूम। सूर्यमुखी जो तेरे घर पर खिलते हैं, सूरज छोड़ मुझको देखें क्या मालूम। यूं तो छत पर चांद खिले आ जाती हो, यूं तो छत पर चांद खिले आ जाती हो, मुझे देखकर शर्मा जाती क्या मालूम। यूं तो छत पर चांद खिले आ जाती हो, मुझे देखकर शर्मा जाती क्या मालूम। आखिरी है, हिना हथेली पर जब तेरे रंग भरे, हिना हथेली पर जब तेरे रंग भरे, क्यों मेरा ही नाम खिलाए क्या मालूम। हिना हथेली पर जब तेरे रंग भरे, क्यों मेरा ही नाम खिलाए क्या मालूम। सूर्यमुखी जो तेरे घर पर खिले हुए, सूरज छोड़ मुझी को देखें क्या मालूम। एक और छोटी सी नज्म है, ये भी छोटे बहर की ही है। बहुत ही उलझन तो नहीं कहूंगा मैं, एक निराश अवस्था में लिखी हुई है। मैं जहर निगल रहा हूं, मैं जहर उगल रहा हूं, जो मुझे मिल रहा है वही तो मैं जमाने को दूंगा। मैं जहर निगल रहा हूं, मैं जहर उगल रहा हूं, ऐसा है दौरे गर्मी जहर सा जल रहा हूं। मैं जहर निगल रहा हूं, मैं जहर उगल रहा हूं, ऐसा है दौरे गर्मी जहर सा ही जल रहा हूं। जिसमें है मौत सबकी मैं उसी में पल रहा हूं, जिसमें है मौत सबकी मैं उसी में पल रहा हूं। ये बाग आख का है, आख का एक पौधा होता है जिसमें सफेद रंग का दूध निकलता है और वो जहरीला माना जाता है बहुत। ये बाग आख का है, मैं इसी में फल रहा हूं, क्या उम्मीद करोगे मुझसे। ये बाग आख का है, मैं इसी में फल रहा हूं, और इस सारे जहर को पीने के पीछे मेरी धारणा क्या है। आखिरी शेर है, शिव ने कभी पिया था, शिव ने कभी पिया था, खुद को ही छल रहा हूं। यह कह के कि शिव ने भी तो पिया था तो मैं पी रहा हूं तो कौन सी बड़ी बात है। शिव ने कभी पिया था, खुद को ही छल रहा हूं। अब मैं अपनी आखिरी रचना पे आता हूं। जैसा मैंने कहा, मैं अक्सर काव्य पाठ के आखिर में एक ऐसी कविता पढ़ता हूं जहां मैं वास्तविकता में जीता हूं। शायर बहुत रूमानी होता है, कभी बूढ़ा नहीं होता, वो जवान रहता है, उसकी उम्र जवान रहती है, कविताएं जवान रहती हैं, सपने जवान रहते हैं, ख्याल जवान रहते हैं, लेकिन शरीर तो बूढ़ा होता ही है। ऐसा ये उम्र दराज शायर अपने महबूबा से कह रहा है, देखती हो तुम मेरी तस्वीर अब भी प्यार से, देखती हो तुम मेरी तस्वीर अब भी प्यार से, इस उम्र में हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। जब कोई याद करता है तो हिचकियां आती हैं। जवानी की हिचकियां तो अच्छी लगती हैं, लेकिन बुढ़ापे की हिचकियां सांस रोक देती हैं। देखती हो तुम मेरी तस्वीर अब भी प्यार से, इस उम्र में हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। करता था मोहब्बत कभी तुझसे टूटकर, करता था मोहब्बत कभी तुझसे टूटकर, अरे फिर वही जज्बे जुटाना अब मुझे दुश्वार है। देखती हो तुम मेरी तस्वीर अब भी प्यार से, इस उम्र में हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। करता था मोहब्बत कभी तुझसे टूटकर, फिर वही जज्बे जुटाना अब मुझे दुश्वार है। यूं तो चला जाता हूं फिर उन्हीं बागात में जहां हम कभी मिलते थे, यूं तो चला जाता हूं
फिर उन्हीं बागात में गुलमोहर को फिर चुराना अब मुझे दुश्वार है। फिर तो यूं तो चला जाता हूं, फिर उन्हीं बागात में गुलमोहर को फिर चुराना अब मुझे दुश्वार है। उसे याद आता है अपना जमाना, जवानी के दिन, जब वो अपनी महबूबा की खिड़की के तले रात गुजार देता था एक झलक के लिए। तेरी गली तक चले आना ये मेरी आदत में है। रूबी जी नमस्कार। तेरी गली तक चले आना ये मेरी आदत में है। अपने आंखों के सामने खाका खींचिएगा। तेरी गली तक चले आना ये मेरी आदत में है। अरे खिड़की तले रातें बिताना अब मुझे दुश्वार है। तेरी गली तक चले आना ये मेरी आदत में है। खिड़की तले रातें बिताना अब मुझे दुश्वार है। जुल्फ में तेरी महकता वही गजरा मोगरे का। जुल्फ में तेरी महकता वही गजरा मोगरे का, वही गजरा मोगरे का। वो महक सांसों में भरना अब मुझे दुश्वार है। जुल्फ में तेरी महकता वही गजरा मोगरे का। वो महक सांसों में भरना अब मुझे दुश्वार है। तू चली आती है रातों को छत पर बेखबर। तू तो अब तक रात को अपनी छत पर टहलती है, आ जाती है। पहले भी आती थी, पहले भी मैं तुझे देखता था, अब भी तू आती है, मगर तू चली आती है रातों को छत पर बेखबर। नजरों से तुझको चूमना अब मुझे दुश्वार है। तू चली आती है रातों को छत पर बेखबर। नजरों से तुझको चूमना अब मुझे दुश्वार है। धन्यवाद सदानंद जी। तेरे खतों की लिखाई को लबों से छूता हूं मैं। कोई बहुत रूमानी बात नहीं है। तेरे खतों की लिखाई को लबों से छूता हूं मैं। धुंधली नजर से देख पाना अब मुझे दुश्वार है। पढ़ा ही नहीं जाता लेकिन छोड़ा भी नहीं जाता, इसलिए तेरे खतों की लिखाई को लबों से छूता हूं मैं। धुंधली नजर से देख पाना अब मुझे दुश्वार है। शुक्रिया सोनिया जी। अरिंदम, आखिरी शेर है आज की महफिल का। फिर वही हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। शुरुआत इसी से की थी हमने। आखिर में महबूब कहता है, फिर वही हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। फिर वही हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। अहदे इश्क का तसव्वुर अब मुझे दुश्वार है। अहदे इश्क मतलब जब इश्क शुरू होता है, जब इश्क शुरू किया जाता है, जब इश्क का शुरू में प्रपोजल दिया जाता है। फिर वही हिचकियां लेना अब मुझे दुश्वार है। अहदे इश्क का तसव्वुर अब मुझे दुश्वार है। अब तो मैं सोच भी नहीं सकता इश्क शुरू करने के लिए। इसीलिए उसने कहा, यूं तो चला जाता हूं फिर उन्हीं बागात में, गुलमोहर को फिर चुराना अब मुझे दुश्वार है। तेरी गली तक चले आना ये मेरी आदत में है। खिड़की तले रातें बिताना अब मुझे दुश्वार है। इसके साथ मैं आज खत्म करता हूं। हार्दिक धन्यवाद आप सबका, जो सिर्फ जुड़े ही नहीं बल्कि अपनी राय देकर मेरा हौसला बढ़ाते रहे, मुझे अपने पर गर्व महसूस कराते रहे। आप सबने बहुत तारीफ की है, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया सोनिया जी आपका, आपने इस मंच से जोड़ा मुझे। बहुत बहुत शुक्रिया सूबे सिंह जी का, उन्होंने गिरती हुई दीवार का हमदर्द हूं यारों इस अपने पटल से जोड़ा मुझे और मुझे एक मौका दिया मैं सबके सामने आ सकूं, सब श्रोताओं से जुड़ सकूं। धन्यवाद सदानंद जी, धन्यवाद सोनिया जी और सभी मित्रों को बहुत बहुत धन्यवाद। अब इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
किस्मत में होगा तो फिर मिलेंगे, जरूर मिलेंगे।